एक पत्नी अपने पति से क्या एक्सपेक्ट करती है, जो कि इस लाइन में है, मैं आपको सुनाती हूँ। रूठ जाऊं अगर कभी तो मना लोगे ना, रूठ जाऊं अगर तो मना लोगे ना, अगर कोई बात मेरे समझ में ना आए तो समझा दोगे ना, मुझे माँ की बहुत याद आती है, मुझे माँ की बहुत याद आती है, माँ की तरह थपथपा कर सुला दोगे ना, माँ की तरह थपथपा कर सुला दोगे ना।